फ्रेंड्स, ये है खांसी की दवाई ब्रोंकोडिल फॉर अस्थमा एंड कफ। खांसी की रामबाण दवाई। आपका सांस फूलता हो, ठसका उठता हो, डस्ट एनर्जी वाली खांसी हो, मौसम पलटने वाली खांसी हो, सूखी खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो या काली खांसी हो, सभी प्रकार की खांसी में ये दवाई आराम करती है। सुबह शाम इसे तेज गर्म पानी के साथ 2 चम्मच लीजिए। आपकी कितनी भी पुरानी खांसी क्यों ना हो, एक ही दिन में ख़त्म हो जाएगी। धन्यवाद।